वजीर आला सिंध सईद मुराद अली शाह ने कराची, हैदराबाद और नवाबशाह जिला में बारिशों से निमटने के लिए मुतलका हकाम व अमला की ईद की छुट्टियां मनसूख कर दी, जिसके लिए कायम मकाम चीफ सेक्रेटरी को जल्द अज जल्द नोटिफिकेशन जारी करने की हिदायत भी की। वजीर आला सिंध ने कहा कि आइंदा मुमकिना बारिशों से निमटने के लिए आइंदा 24 घंटों में क्या कर सकते हैं, इसके जामिया हिकमत अमली वाज़ेह की जाए। मुझे काम में काबिलियत, मेहनत व लगन चाहिए और अब तमाम मुतल्लिका इदारों के अफसरान फील्ड में काम करते हुए नजर आए। बिजली ना होने की सूरत में स्टैंड बाय जनरेटर का बंदोबस्त करके निकासी आपके निज़ाम को यकीनी बनाया जाए। उन्होंने ये हिदायत और फैसले आइंदा मुमकिना बारिशों के पेश नज़र हैदराबाद कमिश्नर ऑफिस में एक अहम इजलास की सदारत और मीडिया से बातचीत करते हुए की। वज़ीर आला सिंध को इजलास में बताया गया कि कासिमाबाद, लतीफ़ाबाद और कुछ दीगर इलाके बारिश से शदीद मुतासिर हुए थे, जहां इलाकों में पानी जमा रहा, जबकि लतीफ़ाबाद नंबर 2 और टंडोजाम के कुछ देह में इस वक्त भी काफ़ी पानी जमा है। वज़ीर आला सिंध ने बरहमी का इजहार करते हुए शिकायत की कि यहाँ कुछ इलाकों में मुस्तकिल पंपिंग स्टेशन हैं जहां पानी निकासी हो सके। वज़ीर आला सिंध को बताया गया कि हैदराबाद में 188, लतीफ़ाबाद में 135, कासिमाबाद में 180 और हैदराबाद रूरल में 110 मिलीलीटर बारिश रिकॉर्ड की गई थी। तीन चीज़ें हमने खासतौर पर हैदराबाद शहर के सिलसिले में कही हैं कि जो नाले वगैरह हैं उनकी डीसिल्टिंग के लिए हमारे पास सिर्फ 48 घंटे हैं। अगर बारिश आती है इस क्वांटम की जो कहा जा रहा है, तो यहाँ पे इरिगेशन डिपार्टमेंट, वर्क्स एंड सर्विसेज डिपार्टमेंट और उनके सारे प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर्स की जो भी मशीनरी अवेलेबल है उसको इस्तेमाल करें अगले 2 दिन, और जहाँ जहाँ पे ओपन ड्रेन्स हैं उनकी प्रॉपर डीसिल्टिंग करें। दूसरा, 55 के करीब पंपिंग स्टेशंस हैदराबाद शहर में हैं। मैंने वासा को हिदायत की है कि वो इंश्योर करें कि ये सारे के सारे पंपिंग स्टेशंस अपनी फुल कैपेसिटी पे ऑपरेशनल हो, यानी उनके पंप्स, उनकी मोटर्स में कोई इश्यूज ना हो। और फिर हेस्को के चीफ एग्जीक्यूटिव भी मौजूद थे, उनसे भी कहा है कि उन्होंने इंश्योर करना है कि इन 55 के 55, उन्होंने बताया कि 19 फीडर पे हैं, ये 19 फीडर्स टोटल हैं, और उन्होंने ये एश्योरेंस दी है कि 19 फीडर ऑन रहेंगे हर वक्त। लेकिन उसके साथ साथ मैंने ये भी कहा है वासा को और हेस्को से भी कहा है कि हमारी उसमें मदद करें कि स्टैंड बाय जनरेटर्स अगर यहाँ हैदराबाद में मौजूद नहीं है और कराची में अवेलेबल हैं, तो कुछ स्टैंड बाय जनरेटर्स भी मंगाएं ताकि उनकी जहाँ पे अगर खुदा न खास्ता बिजली का फेलियर होता है तो वो इस्तेमाल किए जा सके। कैमरामैन नजर मोहम्मद सियाल के साथ इमरान शालकियारी, ऑनलाइन इंडस्ट्री टीवी हैदराबाद। Subscribe online Indus TV and click the bell icon for the latest update. Keep watching online Indus TV.